हेलो गाइस, मेरे नई यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और मैं आपको आज एक ऐप बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप फ्री फायर में आपको साउंड मिलेगा। कई लोगों में ऐसी प्रॉब्लम आती है, फ़ोन में साउंड नहीं होता है उतना। तो सबसे पहले आपको जाना होगा प्ले स्टोर में और सर्च करना होगा वॉल्यूम बूस्टर गुडअप, जो मैंने यहाँ लेके सर्च कर रखा है। तो आपको ये सर्च कर देना है और इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन कर देना है और तब ये आपको आ जाएगा। इसका मैक्सिमम साउंड शायद 40 है। ये अगर आप इतना साउंड रखोगे, ये ऐसा मत रखिएगा, ये आपके कान के लिए बहुत ही हार्मफुल है। तो चलिए, अब हमने इसे एक्टिवेट कर दिया है। और अब आप देख सकते हैं ऊपर वॉल्यूम बूस्टर गुडअप, वॉल्यूम बूस्ट इज ऑन। तो आप देख सकते हैं यहाँ। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए, पसंद नहीं आया होगा तो अनलाइक कीजिए। और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, नहीं करना है तो मत कीजिए। और मैं संडे या सैटरडे को एक एक वीडियो बनाऊंगा आपके लिए। तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कौन सा वीडियो आपको अच्छा लगता है।